अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो मैंने टॉपिक चूज किया है वो जवार नकवी भाई के क्वेश्चन पे है, जो कहते हैं कि अस्सलाम वालेकुम, काइंडली ये गाइड कीजिएगा कि फिशर के केज में बल्ब कितनी देर तक ऑन रखें, टाइमिंग क्या हो, क्योंकि रात को बहुत सर्दी हो जाती है, शुक्रिया। यानी कि उनके कहने का मतलब यह है कि कितनी देर तक हम रात को लाइट ऑन करके रख सकते हैं। बहुत सारे दोस्तों के जहन में ये क्वेश्चन आता है कि क्या रात को लाइट ऑन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो इस टॉपिक पे आज हम बात करेंगे कि क्या लाइट ऑन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, और अगर ऑन करनी चाहिए तो कितनी देर तक करनी चाहिए, इसके फायदे और नुकसानात, इन सब पे आज हम बात करेंगे। तो देखते रहिए ये वीडियो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं बर्ड्स लवर एक बार फिर आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं, जिसमें बर्ड्स लवर के लिए बहुत सारी इंफॉर्मेशन है। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल का बटन जरूर दबाएं, ताकि उनको मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके, ताकि कोई भी मालूमाती वीडियो उनसे मिस ना हो। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आपने अक्सर सुना होगा कि कुछ दोस्तों का यह कहना है कि सर्दी के लिए रात को लाइट ऑन करनी चाहिए, जैसे कि 100 वाट का बल्ब, क्योंकि बर्ड्स के केज में सर्दी होती है और लाइट ऑन करने की वजह से लाइट की जो हीट होती है उससे केज का टेम्परेचर ज़्यादा होता है। ठीक है, मैं इस बात को मानता हूं कि ऐसा करने से टेम्परेचर तो ज़्यादा हो जाता है, मगर इसके कई नुकसानात भी हैं। जिस तरह के इंसान को रेस्ट करने के लिए एक मुनासिब वक्त की ज़रूरत होती है, इसी तरह बर्ड्स को भी रेस्ट करने के लिए एक मुनासिब वक्त की ज़रूरत होती है। बर्ड्स के लिए कम से कम 7 से 8 घंटे रेस्ट करना बहुत ज़रूरी होता है, जो कि नॉर्मल नेचर के मुताबिक भी होता है। अगर आप सारी रात बल्ब को ऑन करके रखेंगे तो आपने नोट किया होगा कि आपके बर्ड्स सारी रात चहचहाते रहेंगे और फीड खाते रहेंगे, मगर जब अगली सुबह होगी और आप अपने बर्ड्स का मुआयना करेंगे तो आपको ऐसे फील होगा कि आपके बर्ड्स बहुत थके हुए और सुस्त सुस्त होके बैठे होंगे। इसकी सबसे बड़ी वजह यही होती है कि उनको प्रॉपर रेस्ट नहीं मिलता, और अगर हम रेगुलर ऐसे ही करें तो थकावट की वजह से बर्ड्स में कई बीमारियां भी पैदा हो सकती हैं। हाँ, अलबत्ता बर्ड्स के केज के अंदर आपको जीरो लाइट जरूर लगानी चाहिए। जीरो लाइट ऐसी हो ताकि सिर्फ और सिर्फ बर्ड्स को अपनी मटकियां और बॉक्सेस दिखाई दें, क्योंकि जिन बर्ड्स के साथ बच्चे होते हैं, बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि जिस वक्त हम लाइट ऑफ करने लगते हैं तो मादी अपने बॉक्स से बाहर होती है और लाइट ऑफ करने के बाद उसे अपने बॉक्स या मटकी का रास्ता नजर नहीं आता, जिसकी वजह से वो अपने अंडों या बच्चों पे नहीं बैठ सकती। चूंकि बड़े बर्ड्स की निस्बत बच्चों के लिए ज़्यादा टेम्परेचर की ज़रूरत होती है और माँ उनके ऊपर बैठ के उन्हें हीट प्रोवाइड करती है। अगर इस कंडीशन में फीमेल बॉक्स या मटकी के अंदर ना जाए तो बच्चे की मौत हो सकती है, और अगर एक रात अंडे बगैर फीमेल के रह जाएं तो वो अंडे खराब हो जाते हैं। उसके अंदर सर्दी की वजह से एम्ब्रियो मर जाता है। इसलिए आप हमेशा केज के अंदर जीरो का बल्ब ज़रूर लगाएं। इसके अलावा बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि बर्ड्स किसी भी आवाज़ की वजह से डर जाते हैं, और बाज़ औक़ात आपने देखा होगा कि कुछ बर्ड्स रात को तो ठीक होते हैं मगर सुबह वो मर चुके होते हैं, जिसमें एक वजह उनके हार्ट अटैक की भी होती है। अगर केज में लाइट ऑफ हो और किसी भी वजह से अगर कोई आवाज़ सुनाई दे तो बर्ड्स को घबराहट की वजह से हार्ट अटैक भी हो सकता है। इसलिए ज़ीरो का बल्ब मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि बर्ड्स के केज में ज़ीरो का बल्ब रात को ज़रूर जलाएं, जिसकी रोशनी बहुत ज़्यादा ना हो मगर मध्यम ज़रूर हो। इसके अलावा अगर आप केज का टेम्परेचर बढ़ाना चाहते हैं तो आपको चाहिए कि आप मार्केट से यूवी लाइट खरीदें, जो कि सेम 100 वाट के बल्ब जितनी हीट प्रोवाइड करते हैं, और उनका खर्चा भी 100 वाट के बल्ब जितना ही होता है, मगर वो छोटे केज के लिए अच्छी खासी हीट प्रोवाइड कर सकते हैं और केज का टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं। मैं अपने बर्ड्स के केज में गैस वाला छोटा हीटर इस्तेमाल करता हूँ, जो कि ऑटोमेटिक है, और मैं जितना चाहता हूँ केज का टेम्परेचर उस हिसाब से मेंटेन कर लेता हूँ। बाकी सर्दियों में केज को आप प्लास्टिक शीट से भी कवर कर सकते हैं, जिसकी वजह से केज का टेम्परेचर मेंटेन रहता है और डायरेक्ट हवा बर्ड्स को नहीं लगती, और केज अंदर से ठंडा भी जल्दी नहीं होता। बाकी सर्दियों में अपने बर्ड्स की कैसी केयर करनी है इसके बारे में मेरे चैनल पे वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो भी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक करें। अगर आपका भी कोई सवाल हो तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर पूछें, मैं कोशिश करूँगा कि मैं आपको वीडियो के थ्रू उसका जवाब ज़रूर दे दूँ। बाकी दुआ में याद रखें, अपना और अपने बर्ड्स का अच्छे से ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।